Hello everyone, good evening to all. So आज गोटे नुआ टॉपिक विषय आम डिस्कस करवा जोटा कि मेकानिकल वेंटिलेटर. व्हाट इज मेकानिकल वेंटिलेटर एंड व्हाट इज मेकानिकल वेंटिलेशन. गोटे हूँ नेचुरल और नॉर्मल नेचुरल वेंटिलेशन जोटा कि गोटे हेल्दी ह्यूमन बीइंग निए. आ गोटे हूँ मेकानिकल वेंटिलेशन माने थ्रू ए मेसिनरी वे. दिस इज द मेसिनरी प्रोडक्ट द्वारा जदि जन वेंटिलेशन नौची जन पेशेंट को दिया होची इन द कंडीशन ऑफ डिजीज, दिस इज कॉल्ड मेकानिकल वेंटिलेशन. सो प्रेजेंटेड बाय इट्स मी शुभ्रम. सो स्टार्ट करिवा विदाउट फर्दर डिले. व्हाट इज मेकानिकल वेंटिलेटर और वेंटिलेशन. सो ए मेकानिकल वेंटिलेशन जोटा कि मेकानिकल वेंटिलेशन कौन ना मेकानिकल वेंटिलेशन थ्रू ए वेंटिलेटर. वेंटिलेशन मीन्स व्हाट ना the process of taking respiration and removing of or the process of taking oxygen and removing of carbon dioxide or the process of inspiration and expiration. This is called ventilation. जोटा कि गोटे वेंटिलेटर द्वारा हम ताको कहा जाए मेकानिकल वेंटिलेटर. सो मेकानिकल वेंटिलेशन इज ट्रीटमेंट गोटे ट्रीटमेंट जोड़ा टू हेल्प ए पर्सन टू ब्रीथ व्हेन दे फाइंड इट डिफिकल्ट और आर अनेबल टू ब्रीथ इन देयर ओन एफर्ट. जदि गोटे पेशेंट निजर ओन एफर्ट द्वारा इंस्पिरेशन और एक्सपायरेशन करि पारु नाही तो सही कंडीशन रे आमे वेंटिलेटर को जाओ माने वेंटिलेटर द्वारा ऑक्सीजन की इंस्पिरेशन दो से पेशेंट को. सो को कंडीशन है पारे मेनली आमे कहले कहि परिबा जे गोटे एक्सीडेंट केस रे कि किसी ट्रॉमा चेस्ट ट्रॉमा हेथिबो से केस रे पॉइजनिंग केस रे मेनिंजाइटिस जो कंडीशन रे कि ना पेशेंट रो रेस्पिरेशन एंड इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन से नहीं पारिबो नाही अनेबल परफॉर्म करि पारिबो नाही तो सही केस रे हमें कोन करबा ना ताको वेंटिलेशन पई हमें कोन करबा मेकानिकल वेंटिलेटर द्वारा ताको प्रोवाइड करबा. सो ए मेकानिकल वेंटिलेटर पुशेस एयर into the patient lungs to help them breathe. देखंतु एटा कोन पुशेस एयर. ए जो वेंटिलेटर टा अछि एटा कोन पॉजिटिव प्रेशर द्वारा वेंटिलेशन दिए माने ए गोटे पाइप चलथे एटा गोटे पाइप देखंतु आको वेंटिलेटर सर्किट कहा जाए बुझले कि नहीं. ए दीटा पोर्ट थाए एठी गोटे इंस्पिरेशन थिबो एठी गोटे एक्सपायरेशन थिबो तो दीटा पोर्ट रो गोटे ऑक्सीजन आस्तो गोटे थरो कार्बन डाइऑक्साइड रिमूव होतो. सो दीटा पोर्ट थाए बुझले कि नहीं. तो एठी गोटे थाए कोन HEHM फिल्टर हीट एंड मॉइस्चर एक्सचेंजिंग माने हीट एंड मॉइस्चर एक्सचेंजिंग फिल्टर गोटे थाए गोटे देखिए गोल है कि जे कि जो ए पोर्ट रू यदि अत्यधिक मात्रा रे जो एयरटा जीवो से किछि मात्रा रे हीट प्रोडक्शन करिवो आउ जो मॉइस्चर तैयारी होबो से मॉइस्चर को ये एब्जॉर्ब कर दबो. सो सेति लागि एटुडे HME ताउ कहा जे HME हीट एंड मॉइस्चर एक्सचेंजर ताउ कहा जे. ओके सो एटा गोटे पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेटर. देन नेक्स्ट पॉइंट को जीवा कोन कहूची. सो इट मे बी इनवासिव है पारे लाइक बाय यूजिंग TT ट्यूब ET ट्यूब. ओके TT ट्यूब को कंडीशन दिया जीवो जदि से पेशेंट को आमे लॉन्ग टर्म पाई वेंटिलेशन दबा जो पेशेंट रे मैसिव ट्रॉमा हेची से पेशेंट को आइदर
1 to 2 मंथ 3 मंथ जदि ताको आमे आईसीयू रखिबा कि को जगह रखिबा वेंटिलेशन दरकार हबो तो सही केस रे आमे कोन करबा ना ट्रैकियल रिंग 2 to 3 ट्रैकियल रिंग को आमे ओपन करिकि सेठी आमे ताको वेंटिलेशन दबा जदि पेशेंट को आमे शॉर्ट टर्म पाइन दबा मन कर गोटे पेशेंट को आमे केते 1 वीक 2 वीक माने 1 वीक रु लेस देन थिबो तो सही केस रे आमे कोन करबा ET2 दबा एटा कोन पई तो लॉजिक होची जदि आमे गोटे पेशेंट को लॉन्ग टर्म पई मन गोटे पेशेंट आसिला ताको मन कर आमे TT ट्यूब लगे दबा आमे जानि माने ताको कोन पई माने से केते दिन बेडरिडन हबो न जानि कि आमे ताको TT ट्यूब लगे दबा कारण TT ट्यूब लगे आधार कोन हबो ना आमे ट्रैकिया को ओपन करबा तो मोर चांस ऑफ इन्फेक्शन होबार चांस थाए जदि सेमती इंडिकेशन नाही तो आमे सही केस रे माने इंडिकेशन जदि अछि जदि पेशेंट लॉन्ग टर्म पई वेंटिलेशन दरकार सही केस रे आमे TT ट्यूब लगेबा न नै आमे ET ट्यूब लगेबा कारण इथरे मोर प्रोन टू इन्फेक्शन ET ट्यूब रे एते इन्फेक्शन होबार चांस न थाए कारण इथरे आमे कोन थ्रू द माउथ आमे कोन करछु किछि ओपनिंग न कर थ्रू माउथ रे आमे ताको माने ट्रैकिया को जाउछु किंतु इथरे आमे कोन करछु कट लगाउछु गुटे ट्रैकिया रिंग को ताको कहे अपर रिंग हाई रिंग को जे जदि आमे 2 to 3 करबा आ 3 to 4 रिंग करले लो रिंग ट्रैकिया किंतु मेनली प्रिफर करा जाय केते या दि जन को मझी रे सो एटा मे बी इन्वेसिव हे पारे और नॉन इन्वेसिव हे पारे नॉन इन्वेसिव को केस रे हम दबा नॉन इन्वेसिव आहुरी भरला जोटा कि हमें थ्रू मास्क जो आपण माने देखि थिबे बाईपाप सीपाप इथरे कोन करा जाय ना हमें मास्क थ्रू रे ऑक्सीजन दो मन वेंटिलेशन दो तो सेटा को कह जाय नॉन इन्वेसिव वेंटिलेशन आई थिंक तो मैं आपण माने समस्त ए जिंसटा को बुझी पारथिबे देन हमें जिपा नेक्स्ट स्लाइड को तो एथरे देखंतु गोटे वीडियो करथिले वेंटिलेशन वेंटिलेटर रो एटा हो जोटा वेंटिलेटर ओके एटा हो पॉजिटिव प्रेशर जे प्रोवाइड करे ए पोर्ट द्वारा तार पॉइंट राम सब कहबी आपन ओके देखि दंदा थरे सो एटा होची तार पिक्चरल फॉर्म ऑफ द वेंटिलेटर सो हमारा पॉइंट टू पॉइंट गोटे पढ़िबा एटा होची पेशेंट रो पिक्चरटा जोड़ा कि हमें ए थ्रू रे चेंज करिवार एटा रे हमें एटा को हमें चेंज करि परिबा एटा पेशेंट रो केते कोन चली छि एटा इति शो करू मॉनिटर रे एई मॉनिटर जोटा शो करू हमें एई जो रेगुलेटर अछि ता थ्रू रे हमें एटा चेंज करबा ओके एटा चेंज करले एटा ऑटोमेटिक चेंज हो सो एटी कोन देछि देखंतु VT1 माने टाइडल वॉल्यूम व्हाट इज टाइडल वॉल्यूम जो वॉल्यूम ऑफ एयर इन द लंग्स माने लंग्स रो वॉल्यूम केते माने पर ब्रीथ रे लंग्स 500 ml एयर को इंस्पायर करे एंड एक्सपायर करे ओके पर ब्रीथ जदि हमें गोटे ह्यूमन बीइंग केते निए ब्रीथ माने 12 ब्रीथ नेला तो 12 ब्रीथ इनटू 500 करले केते होची 12 60 तो 6 लीटर पर मागर 12 ब्रीथ पर मिनिट नौची तो 6 लीटर पर मिनिट से माने कोन करूची ब्रीदिंग करूची एटा को कहै टाइडल वॉल्यूम ओके को आर कह दिया है 400 दिया है गोटे हेल्दी ह्यूमन बीइंग रो केते है ना 500 थाए ml पर ब्रीथ ओके माने तार टाइडल वॉल्यूम टा एटा मेनली 7 ml पर लीटर कहयो गले 7 ml ओके माने पर केजी
एटा लिटर हबन 7 ml एडी जो कहले एटा लिटर नुहे एटा होची पर 7 ml पर केजी जदि गोटे ह्यूमन द एडल्ट 60 केजी अछि तो 60 into 7 करले केते हबो ना 7 माने 420 ml आमे ताको कोन करबा ना वॉल्यूम प्रोवाइड करबा आउटसाइड एटा बुझ पारथिबे आपण देन पेडियाट्रिक केस रे अलगा हबो 2 to 3 लीटर हबो एटा माने 2 to 3 लीटर पर केजी ओके सो एठी हमें के देले 400 लीटर देले 400 लीटर माने तार केजी के तार वेट के थियो मे बी 61 to 62 थाई पारे ओके एटा एप्रोक्सीमेट देन रेस्पिरेटरी रेट केते एटी बीट्स पर मिनिट दे देखंतु रेस्पिरेटरी रेट अछि 14 ब्रीथ पर मिनिट देन एटा देखंतु कोन देछि माने ट्रांजिएंट इंस्पिरेशन जो देखंतु टी and time of inspiration एठी ओडे देखंतु F trigger एटा T inspiration ओके सो एटा पर सेकंड केते माने इंस्पिरेशन is to expiration mainly 1:5 रहया कथा माने कोन ना जदी इंस्पिरेशन गोटे पेशेंट माने थरे नउची देन एक्सपायरेशन 5 टाइम्स से करूची ताऊ कहा जाय इंस्पिरेटरी एंड एक्सपायरेटरी रेशियो 1:5 ओके एडा 1 सेकंड रे केते होउची सेडा से कहूची टाइम ऑफ इंस्पिरेशन माने कोन माने रेस्पिरेशन माने कोन इंस्पिरेशन पर एक्सपायरेशन तो टाइम ऑफ इंस्पिरेशन माने 1 नउची इट 1 पर सेकंड हम 1 लिखिचे तो एटी यदि एक्सपायरेशन दे थांदा तो सही केस रे हम दे थांदा 5 ओके आई थिंक इट इज अंडरस्टूड देन पीप कोन पीप होची कोन ना मने करो एटा अल्वियोलाई रे कोन रहउची जते बडे ह्यूमन बीइंग एटा बडे प्रेशर रे रहउची हला एटा बडे माने कोन रहउची ना पॉजिटिव प्रेशर रे रहउची पॉजिटिव प्रेशर रहया द्वारा कोन होची ना ए अल्वियोला कोलैप्स हो नाही जदि प्रेशर न रहिबो तो एटा एंती कोलैप्स हे जिवो सो एटा गोटे हेल्दी ह्यूमन बीइंग रे कोन हो ना एटा ऑटोमेटिक गोटे प्रेशर रे थाए बट जते बळे पेशेंट डिजीज कंडीशन को जाए ए प्रेशर ता से मेंटेन करि पारे नाही सो जते बळे हमें वेंटिलेटर दबा सेही केस रे हमें कोन करबा ना ए पीप टा को मेंटेन करबा कारण पीप टा को न मेंटेन करले ए अल्वियोला कोलैप्स हे जिवो माने पॉजिटिव माने एटा कोन पॉजिटिव प्रेशर दबाला एंड एक्सपायरेटरी प्रेशर माने एक्सपायरेशन करि सारिला परे एंड एक्सपायरेशन माने एक्सपायरेशन रो एंड परे जो प्रेशर टा हमें एठी दबा केते एमएमएमजी दबा एठी सेंटीमीटर पर H2 देछि हला एमएमएच रे देइ नै सेंटीमीटर पर H2 देछि तो एठी हम कोन दबा ना 5 सेंटीमीटर पर H2 रो प्रेशर दिया है एठी तो ई प्रेशर टा देले कोन हबो ना लंग्स टा जो लंग्स रा अल्वियोले कोलैप्स हबो नाही ताऊ कहा जाय पीप माने पॉजिटिव एंड एक्सपायरेटरी प्रेशर माने एक्सपायरेशन रो एंड जते बळ हबो सेही केस रे एंड हेले माने टोटल बाहरी जीवो माने टोटल एक्सपायरेशन हे जीवो तो आमे टोटल न बाहर करी कि आमे केते करबा ना 5 सेंटीमीटर ऑफ H2 रो प्रेशर को आमे सेठी रखिबा मेंटेन करि रखिबा रखिले कोन हबो ना ये अल्वियोला कोलैप्स हबो नाही आई थिंक एडा आपन को बुझा पड़तिबो देन एडा होची F ट्रिगर लीटर पर मिनिट ओके माने फ्रैक्शन ऑफ ट्रिगर माने 3 लीटर पर मिनिट माने ट्रिगरिंग उडे था एडा देन FiO2 माने फ्रैक्शन ऑफ ऑक्सीजन आमे जो एनवायरनमेंट रो जो ऑक्सीजन नउचे सेडा कोन होची एडा होची इम्प्योर ओके 21% थाई जो सर इम्प्योर बट जते बळे आमे वेंटिलेटर रे जते बळे आमे ऑक्सीजन दबा गोटे फ्रैक्शन
फ्रैक्शन ऑफ ऑक्सीजन माने 40% दोचे जो तो ए जो आल्वियोली रहिला एटी कोन एयर इन होची आ एयर कार्बन डाइऑक्साइड बाहरची गोटे फ्रैक्शन रे केते परसेंट ऑक्सीजन आल्वियोलर रे माने एक्सचेंज होची ताकू कहा जाए FiO2 माने 40% ऑक्सीजन कोन होची ना हमर आल्वियोली रे माने एक्सचेंज होची 40% एटा एक्चुअली आमे केमिति जानिबा आर ए जो FiO2 को आस्ते आस्ते कमा जाए कारण जदि आमे ऑक्सीजन को जो पेशेंट हमको 70 थिला फास्ट एडमिशन हला ताको आमे 70 FiO2 देथिले जेतेबेले से रिकवरी करी जीवो केमि जानि से रिकवरी कला बोले कारण एबीज रे देखिबे जदि तार O2 सैचुरेशन मेनली 80 to 110 रहा कथा 100 रहा कथा जदि तार 150 160 एम रुए सही केस रे FiO2 को आस्ते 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 स्लो करा जाए 20% करा हबो तापर पेशेंट को हमर वेंटिलेटर रु SIMV एटा CMV कंट्रोल मैंडेटरी वेंटिलेटर माने एथरे पेशेंट टोटली किछि एफर्ट दोनी एटा टोटली माने हमर मशीन दोची किंतु SIMV मोड रे कोन हबो ना पेशेंट टिके दबो आ वेंटिलेटर के दबो तो FiO2 कोन बुझ पाले एती तो एरा सब देछि देखंतु पीक प्रेशर केते देछि एटा देछि कता मीन प्रेशर केते देछि एटा रेस्पिरेटरी रेट केते देछि एडी FiO2 केते देछि एटा होछि देखंतु वॉल्यूम पर मिनिट हमर 7.2 लीटर पर मिनिट रे हमें दोछु कोन ना टाइडल वॉल्यूम टा आ टोटल यदि ताकू हमें माने एथरे गुणी दबा एति के आसीबो 7.2 तो हमर कोन पीक मीन माने होची जोटा कि मीन एयरवे प्रेशर माने जोटा कि हमें कोन करबा ना जो प्रेशर टा माने जोटा लंग्स र पेरेन्काइमा रे पडुची माने पेरेन्काइमा माने कोन जोटा हमर आल्वियोलार रे जो एक्सचेंज होची सेही आल्वियोलार रे प्रेशर टा केते पडुची ताऊ कहा जाय मीन प्रेशर और पीक प्रेशर माने कोन पीक प्रेशर माने the maximum pressure measured at the end of expiration जत्ता बड़े expiration end ही आसीबो सेही के सेही टाइम रे जो प्रेशर टा थाए ताऊ कहा जाय पीक प्रेशर माने जो एयर टा जो ए जो पाइप रे जाउची तार एंड स्टेज आसीबो जोथरे कि से तार प्रेशर टा बहुत पीक थाए से ताऊ कहा जाय पीक माने प्रेशर पीक प्रेशर सेटा जी 16 सेंटीमीटर ऊपर H2 एटा सब कोडी पडुची प्रेशर रा सब हमर आल्वियोलार रे पडुची माने लंग्स रे पेरेन्काइमल सेल ले मीन प्रेशर सेटा भी जानले आपण देन FiO2 जानले तो आई थिंक एटी देखंतु IE रेशियो देइची एटी IE रेशियो इंस्पायरेटरी एंड एक्सपायरेटरी रेशियो आई थिंक आपण मानु एटा सब बुझा पडिथिबो एटा देइची देखंतु एटा होची तार ऊपर को जो ग्राफ जाउची एटा पॉजिटिव तळक जो ग्राफ जाउची नेगेटिव देन नेगेटिव ई सब ग्राफ एटा होची कोन हमरो ना इंस्पायरेशन एंड एक्सपायरेशन नो ग्राफ टा इंस्पायरेशन एक्सपायरेशन देन देखंतु गोटे पेशेंट इंस्पायरेशन नेला देन एटी कोन रहइबो स्टेबल रहइबो पुनी इंस्पायरेशन नेबो देन पॉज देन एक्सपायरेशन पुनी इंस्पायरेशन नबो देन एटी के सम पॉज रहइबो पुनी एक्सपायरेशन एटा होची से इंस्पायरेशन पॉज एक्सपायरेशन सेम थाए तो ग्राफ टा देन हमें पढिबा टाइप्स ऑफ मैकेनिकल वेंटिलेशन कोट होची पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेशन जो हम फास्ट आपन को कहते जे पुश एयर करियो से नीचे एयर को पुश करियो माने पॉजिटिव प्रेशर एठी हमें किछि नेगेटिव जो हमें जो सक्शनिंग करू जे कोन से पॉजिटिव प्रेशर और नेगेटिव प्रेशर समस्त कमेंट सेक्शन में पुट करिवे जो वेंटिलेशन जो दिया होची वेंटिलेटर द्वारा जो एबे जो मॉडर्न वेंटिलेटर से सब पॉजिटिव प्रेशर ओके एथरा में पॉजिटिव प्रेशर दोचे एरा पॉजिटिव प्रेशर टा भी माने एबे करेंटली बहुत बेटर ओके देन नेगेटिव प्रेशर कोडा नेगेटिव प्रेशर वेंटिलेशन पुशेस एयर इनटू द लंग्स थ्रू नेगेटिव प्रेशर देखंतु एटा इजीली बुझ परिवे डायग्राम देखुची आगुरु जते बळे हमर माने एडवांस वेंटिलेटर अथिला
तो आमको एमिति वेंटिलेशन दवा पड़ुथिला माने नेचुरल जेमती आमे जेमती हमर बॉडी रे कोन होची ना लंग्स कोन कोची नेगेटिव प्रेशर द्वारा आमे ऑक्सीजन वेंटिलेशन नउची कारण जत्ते बळे एटमॉस्फेरिक प्रेशर आ लंग्स रे प्रेशर रे डिफरेंस रहइबो जत्ते एटमॉस्फेरिक प्रेशर 720 रहउची यदि एई केस रे कोन रहइबो जत्ते लंग्स रे प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर टू कम रहइबो एठी नेगेटिव प्रेशर बिल्ड हबो आ एयर रे कोन ए जो एटमॉस्फेयर रे कोन रहइबो पॉजिटिव प्रेशर जेतु 720 रे होची पॉजिटिव प्रेशर एटा 8 किछि मात्रा रे कम रहइबो तो नेगेटिव प्रेशर रहला सेही क्षेत्र कोन हबो लंग्स भितर को एयर टा पास करिवो लाइक दिस देखो एठी गुटे आयरन लंग्स कहै छै कारण एई जो डब्बा भितर आयरन ने तयारी बाहर रहला एटमॉस्फेरिक प्रेशर या भितर कोन करा हबो ना नेगेटिव प्रेशर को बिल्ड करा जिवो खाली मुंडटा बाहर रहिबो पेशेंट र लंग्स पूरा भितर रहिबो तो आ भितर कोन हबो एत नेगेटिव प्रेशर तयारी करा जिवो तो बाहरु एयर कोन करिवो ना इनसाइड द लंग्स को से या भितर नेगेटिव प्रेशर तयारी करा हबो करले कोन हबो ना ऑटोमेटिक जेमति हमर नेचुरल प्रोसेस रे माने हम रेस्पिरेशन इंस्पिरेशन रे सेला नेचुरल प्रोसेस रे हबो सेति लागि एटा होचे नेगेटिव प्रेशर आ आको कहै छै आयरन लंग्स कहै छै कारण एटा आयरन ने तयारी सो एटा होचे चेंबर जरा कहले आपन को नेगेटिव प्रेशर तयारी करा जो आयरन लंग्स को कहै छै ड्यू टू लेस इफेक्टिव एटा करेंटली यूज करा जाउ नै कारण पेशेंट को आ भीतर केते समय रखियो बहुत समय रखले पेशेंट इरिटेट हे जिवो आ ताठो अधिका आको आहुरी प्रॉब्लम भारी जो तो एटा लेस इफेक्टिव देन हम पढिबा मोड्स ऑफ वेंटिलेशन हमर तीनटा मोड रे थाय वेंटिलेशन जोरा म आपन देखिले जो एटा देखिले जो पेशेंट आईसीयू रे थांदी से मानको मेनली माने जो माने सीरियस थांदी फास्ट जतरा एडमिशन होंदी बहुत सीरियस तांको सीएमवी मोड रे दिया जाय देन टिके रिकवरी कला परे एसआईएमवी मोड को निया जाय माने देन सपोर्ट मोड गोटे कंट्रोल मोड आ सपोर्ट मोड प्रेशर मोड ये सब अछि सपोर्ट मोड हो जे हमें कोन सिपा बाइपाप एनते कि हम तांको सपोर्ट दोजे तो एई दिटा जे मेन कंट्रोल मोड एसआईएमवी मोड हला तो एई सब को हमें डिटेल नेक्स्ट पार्ट रे पढिबा कारण वीडियो बहुत लेंथी हे जाउची सो आज रो टॉपिक एतिक थिला वेंटिलेशन विषय रे मो आशा करे आपन को वीडियोटा बहुत भल लागिथिबो एंड इन्फॉर्मेटिव थिबो जदि मो आपन मान को मो वीडियो हेल्पफुल लागुची प्लीज मो चैनल को सब्सक्राइब करंतु आउ जो माने नर्सिंग पई प्रिपरेशन होचन तांको एटा फॉरवर्ड करंतु थैंक यू सो मच हैव ए नाइस डे